जी थाई, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज हम लोग को नया डेस्टिनेशन में जाएगा। पोर्क है, फ्राइड राइस है, सलाद है, चटनी है, ब्रेड का दुकान है। दिस कैन नॉट बी कॉल्ड रोड। बारिश देने में तो आने नहीं सकेगा, इम्पॉसिबल। सो ये हमारा टूट गया बैक लाइट, ये भी निकल गया। सो अभी वी आर डूइंग DIY। सो इट्स लाइक अ नेचुरल रस्सी। मुइना का बड़ा भाई है ये, हेमोस। दिमाशा में हम लोग खाने के पहले ऑफर देते हैं, वी ऑफर टू द गॉड्स से करके। सो और ये जुडीमा थोड़ा इसे पोर करते हैं। वी आर नॉट ड्रिंकिंग, everyone else is drinking. अभी हम लोग को डिनर होगा, बाकी लोग तो सब खा लिया है ना, खा के सो भी गया। We just woke up, we slept here, and I wanted to share with you this wonderful reed hub. This has been woven in Airy, so this is all hand spun, and they let me spread it on my mat, and I felt so privileged. So since they don't buy bed sheets, they make their own clothes, they weave their own clothes. So, and I also like this design, which is in red in three lines, and the ones that you have this design. This is a typical household in Jibra. Let's go see. This is the entry. The kids are playing. You enter. Hi. Ha? Phunu palam? Ha, jon ijeng phunuma. So, the first room you enter, and there are these looms. One loom is here and one loom is here. To ye hai Monmita, she's very shy and she's weaving a gaintao. It is basically for the men. And in the other loom we have Rosna, she's weaving remso, and this is how they work. We slept here. Hi. And then we entered this room. This is a room where they also sleep, and they put all their clothes here. They store rice wine here, they make their own rice wine, and this is a very old wooden box where they store clothes, I think. And there is one window in this room where you look out, and then you see this open forest area, and cool wind is just blowing right now. This is a corridor area, and to the right we have, she said they sleep here. So this is a maiko where they keep all the rice. So this is how their kitchen looks. Even Nadi. Shonko. Fireplace there, and they keep the water here, store the water here. They store all the wood here, firewood, and this is their newly built space where they plan to keep their looms, their weaving looms. So there's another entry from this side, and with this we end the house tour. So Monmita school thangma, so she's going to school right now. Finishing. Kishi bara kiwa funusha. Kishi kiwa. Tha. Bathroom ho gaya. Moina is coming along. So that's Moina's elder sister. Nachi rahe kya? Kim kathai. Kya ho raha hai yahan mein? Hum log chutney banane ja rahe hain. Kim kathai chutney. But to peel it out from this is looking very difficult for me. It has got so many thorns. I don't know how is she doing it. I look very stupid, I feel. So घर का family members तो सुबह को 6:37 को ही खाना खा लिया था, और अभी हम लोग लंच करते हैं। मैंने कर लिया, ये है माइजू। इतना सारा दिया, डाउनोहाइन हॉर्न चिकन विथ राइस फ्लावर, और आलू भी है, और ये किम खटाई का चटनी, और ये मुइना का मम्मी है। तो अभी मुइना का अमाई रूही को सिखाएगा। ये साउंड इज गुड। सो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड हॉन शुबा। हॉन शुबा मींस यू ग्राउंड राइस। सो दिस इज हाउ यू गेट एक्वायर राइस फ्लावर।
तो अभी हम आप लोग को दिखाएगा डिमासा रिशा लड़का लोग कैसे लगाता है। तो पहले आओ थोड़ा सामने, ऐसा करके इसको इस लेफ्ट साइड को थोड़ा लंबा रखेगा और ये राइट साइड को थोड़ा शॉर्ट में पकड़ेगा यहाँ में, और उसके बाद में नॉट टाई करेगा ऊपर। हाँ, ऐसे नॉट टाइट करके करो, नहीं तो निकल जाएगा। हाँ, तो उसके बाद तो ये हो गया लंबा वाला थोड़ा लेफ्ट साइड में, ये शॉर्टर वन राइट साइड में। तो राइट साइड वाला को लेगा और ऐसे ऐसे लेके, तो कोई कोई तो अलग अलग स्टाइल में करता है, कोई तो इसको थोड़ा लंबा रख के भी बाहर भी रखता है, लेकिन कोई कोई तो सिर्फ इंसर्ट करके रख देता है। तो हम अभी कले सिर्फ पूरा इंसर्ट कर देगा। तो यहाँ टाइट हो गया, इधर इधर कवर हो गया, पूरा लूज रहता है, इससे थोड़ा ओपन रहता है ऐसा। तो उसके बाद इसको थोड़ा इतना साइज जैसे कि एक दो दो इंच करीबन ऐसा लेंथ लेके जगह जगह में ऐसा फोल्ड करते रहेगा। अब देखो थोड़ा ऐसा पैटर्न बन जाएगा, ऐसे थोड़ा प्रेस कर देगा तो अंदर में। दिस इज हाउ यू वेयर अ डिमासा रिशा। और अभी का वेदर में क्योंकि यहाँ बहुत गर्मी हो गया है तो परफेक्ट है, थोड़ा आधा साइड थोड़ा एयर कंडीशन भी है। गुड मॉर्निंग सर, सी अंगे ये घर में आया था तो देखा तो यहाँ में रेन वाटर हार्वेस्टिंग करा है। इधर से जो बारिश आता है उसको ऐसे ये पाइप से लेके ये सिंटेक्स में आके जमा हुआ है। तो ये सादिन फोंगलो का घर है। ये भाई को पूछा तो बोला डिपार्टमेंट निष्पुंग भाई बना, डिपार्टमेंट का आदमी आके ये लगा दिया। दूसरा घर में भी थोड़ा एक घर में लगाया, गिविन नोहाबो फाखा ना अठम लाई ना। स्वच्छ भारत का टॉयलेट यहाँ अनयूज्ड ही है मोस्टली ये। अच्छा, बाथरूम ला तंग खच का वो यावई है ना, बनी यावई है ये जीवन यावई बा। आगिम को मिला या में, हम नागिम लगता है, आगिम मतलब जीजा। तो वो नया राइस मिल खरीदा है, चावल अपना धान खुद उगाता है। और ये मुइना का दादा हेमोस, जब हम लोग यहाँ पहुँचा हेमोस ने ऑलरेडी हम लोग को लिए क्या रखा देखो। नदी नाच रे नालोमरे जिकोंग हारेम्बा, इतना सारा मच्छी पकड़ के आया। थैंक यू हमोस, थैंक यू, वेलकम सी ने, वेलकम सी, डे डे ओके। निंग शापिन रिमा, मुइना का पिताजी ने बहुत तकलीफ से पानी इधर अरेंज कर दिया हम लोग के लिए नहाने के लिए। खुला आसमान का नीचे में अभी हम लोग नहाएगा यहाँ में। कल हम लोग यहाँ से जाएगा गिरजनापुर, वो डूरी का बस्ती है, तो डूरी का बस्ती में कल हम लोग जाएगा। आज के लिए गुड नाइट बोल देता है एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द व्लॉग, कीप सपोर्टिंग, कीप सेंडिंग अस योर लव एंड सपोर्ट, एंड वी ऑल्सो लव ऑल ऑफ यू। एक ही जिंदगी है, सब मरने वाले हैं, एक दूसरे को गुड वाइब्स स्प्रेड करके ही जी लेते हैं। चलो बाय, गुड नाइट एंड सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग, बाय बाय।